नमस्कार, आप देख रहे हैं जी इंडिया टीवी और इस वक्त मैं हूं आपके साथ अरविंद कुमार सिंह। देश और दुनिया की तमाम खबरों के साथ शुरुआत करते हैं आज का खबरें। एक बड़ी खबर से आपको रूबरू करवा रहे हैं जो यूपी के संत कबीर नगर से आ रही है। आपको बता दें कि जी इंडिया टीवी के कैमरे में बेलहर कला ब्लॉक में तैनात एडीओ पंचायत रविंद्र सिंह खर्राटे लेते हुए कैद हुए हैं। तो ये खबर आप संत कबीर नगर से आपको दिखा रहे हैं, जहां फरियादी दर दर भटकने को मजबूर है और एडीओ पंचायत खर्राटे ले रहे हैं। एक बात आपको बता दें कि अगर जिम्मेदार ऐसे करेंगे तो फिर आने वाले भारत का भविष्य कैसा होगा और कैसे हालात काबू में होंगे। तो जी इंडिया टीवी की एक्सक्लूसिव खबर में आप देख सकते हैं कि एडीओ पंचायत रविंद्र सिंह खर्राटे लेते हुए कैमरे में कैद हुए हैं। ये पूरा मामला जनपद के बेलहर कला ब्लॉक का हम आपको दिखा रहे हैं। तो बड़ी खबर कही जाएगी, जहां पर ऐसे कर्मचारी ही सरकार के मंसूबों पर पानी फेरते नजर आ रहे हैं। खबर यूपी के संत कबीर नगर से है, जहां पर एक जिम्मेदार पर्सन एडीओ पंचायत रविंद्र सिंह खर्राटे लेते हुए कैमरे में कैद हुए हैं और फरियादी दर दर भटकने को मजबूर है।